तो फ्रेंड्स सोशल कॉलेज एंटरटेनमेंट चैनल के अंदर मैंने कंप्यूटर हार्डवेयर की सीरीज चालू कर दी है, प्लस मैंने बहुत कुछ वीडियो बना कर रखे हुए हैं। तो हम जो मदरबोर्ड की सब्जेक्ट पर ही पढ़ रहे हैं, तो मदरबोर्ड क्या है और उसी के अंदर हम पढ़ाई कर रहे हैं पोर्ट की। ओके, उसके बाद मैं पढ़ाऊँगा पोर्ट के बाद इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट, स्लॉट्स, आईसीज, कनेक्टर पिन्स, केबल्स, वायर्स एंड डिवाइस एंड ड्राइवर्स। तो मदरबोर्ड को पढ़ाने के लिए मैंने इसको मदरबोर्ड को 7 अलग पार्ट में मैंने सेटअप कर लिया है यहाँ पर। तो 7 अलग पोर्ट क्या होता है, मैंने आपको जैसे कहा था कि पोर्ट बताया था, कंप्यूटर पावर पोर्ट, PS2 माउस पोर्ट, यूनिवर्सल सीरियल बस पोर्ट, पैरेलल पोर्ट, ये सभी कुछ मैं पढ़ाया था। और हम जो पढ़ रहे हैं अभी सीरियल पोर्ट के बारे में पढ़ रहे हैं। ओके, 1 by 1 VGA पोर्ट, पावर पोर्ट, माइक्रोसॉफ्ट स्पीकर, फोन एंड मॉडर्न पोर्ट, नेटवर्क इंटरनेट पोर्ट, HDMI, DVI पोर्ट, 5 पोर्ट ऑडियो विथ SPI, ID केबल पोर्ट, SATA 6.3.0, IEEE फायरवॉल, ग्राफिक्स पोर्ट, SATA केबल्स, फजी एल्यूमिनियम, इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट के अंदर कैपेसिटर, ट्रांजिस्टर, डायोड, रजिस्टर, मॉसफेट, ट्रांसफर, डायोड, स्विचेस क्या है, स्विचेस क्या है, वायर पिन, आईसीज, इंडिकेटर्स वगैरह, ये सब कुछ क्या है, मैं 1 by 1 सीखूँगा। तीसरे इसी मदरबोर्ड को पार्ट में पढ़ूंगा। रैम स्लॉट क्या है, रैम स्लॉट कितने टाइप के होते हैं, फ्लॉपी कंट्रोल स्लॉट, आईडी कंट्रोल स्लॉट, PCI स्लॉट, PCIe स्लॉट, PCI के जितने भी स्लॉट है वो पढ़ूंगा 1 by 1। साथ ही साथ चिप्स और फंक्शन, मदरबोर्ड के कौन कौन से चिप्स लगती है और उनका काम क्या होता है, 1 by 1 आपको समझाऊंगा। ओके, तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, वरना आपको पता नहीं चलेगा। तो हम और 1 by 1 आगे हम पढ़ेंगे। ओके, तो नेक्स्ट हम पढ़ेंगे कि मदरबोर्ड के अंदर ही कितने टाइप के कनेक्टर और पिन्स होती है, TPM कनेक्टर, मॉलेस कनेक्टर, ये सभी कनेक्टर को मैं 1 by 1 समझाऊंगा। ओके, अभी तो हम पोर्ट के बारे में फर्स्ट पार्ट पढ़ रहे हैं मदरबोर्ड के अंदर। केबल एंड वायर्स क्या है, पावर कितने टाइप के केबल्स होते हैं, इन केबल का क्या काम होता है, कितने टाइप्स के केबल्स होते हैं वो भी पढ़ाऊँगा। प्लस डिवाइस एंड ड्राइवर, अब कंप्यूटर तो है लेकिन कंप्यूटर के साथ कितने सारे डिवाइस जुड़े हुए हैं, उनका काम क्या होता है, सब कुछ समझाऊँगा 1 by 1। ओके, तो ये अलग तरह का मैंने समझाया पहले से ही। कितने टाइप के कार्ड्स होते हैं, साउंड कार्ड, ये जितने भी एक्स्ट्रा हम कार्ड लगाते हैं अपनी ज़रूरत की अनुसार, ये भी समझाऊंगा। लैपटॉप के पार्ट समझाऊंगा, लैपटॉप की हर तरह की टेक्नोलॉजी को समझाऊंगा। ओके, तो ये 1 by 1 आपको धीरे धीरे समझाऊंगा। ओके, तो अभी जो हम पोर्ट के बारे में पढ़ रहे हैं यहाँ पर। ओके, और मैंने USB पोर्ट वगैरह बहुत कुछ समझा दिया था। तो हम जो पिछली वीडियो में समझा था सीरियल पोर्ट के बारे में, जेंडर, प्लस उसके बाद हम पढ़े थे कि कनेक्टर्स क्या होता है, कितने टाइप के कनेक्टर्स होते हैं। ओके, ये इम्पोर्टेंट है आपको समझने के लिए। ओके, कनेक्टर, तो ये कनेक्टर वगैरह जो देखते हैं आप, ओके, आपके सामने है, कनेक्टर के टाइप्स वगैरह है यहाँ पर। ओके, तो सिस्को रोलर केबल, PHC जो स्टैंडर्ड कितने टाइप के होते हैं यहाँ पर, ये भी समझाऊंगा 1 by 1। ओके, तो अभी तो हम जो पढ़ेंगे सीरियल पोर्ट के अंदर, सीरियल पावर पोर्ट, सीरियल पावर में सीरियल के अंदर कितने टाइप के पावर लाइन सिस्टम होती है वो इम्पोर्टेंट है समझने के लिए। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यूट्यूब पर मैंने कुछ और नए चेंजेस किए हैं यहाँ पर मेरे चैनल के ऊपर। तो यहाँ पर आपको यहाँ आना है और यूट्यूब ओपन कर लेना है, या तो फिर आपके पास मोबाइल हो तो मोबाइल की एप्लीकेशन ओपन कर लेनी है, और फिर यहाँ पर लिखना है कंप्यूटर नॉलेज एंड ट्रेनर। तो ये जो एक मेरा नाम चेंज कर दिया है मेरे चैनल का, क्योंकि ये आपको बहुत ही अच्छी तरह से समझ में आए। तो पहले यहाँ पर देख सकते हो कि जैसे मैं ये एंटर करता हूँ नेम, तो मेरे सामने एक ये जो देख सकते हो कि सामने ये मेरा लोगो है चैनल का। तो जो पुराने मेरे वीडियोस है उसके लिए भी मैंने यहाँ पर जो है नेम पुराना रखा हुआ है, लेकिन अभी ये मैं पुराना नेम हटाकर
देख सकते कि पुराने जो मेरे वीडियो से या तो फिर आप कन्फ्यूज ना हो, इसलिए यही मैंने रखा है। लेकिन आपको सर्च करना है इसी तरह से। ओके, तो ये एंटर करने के बाद आपको यहाँ पर अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, और सब्सक्राइब करने के बाद आपको बेल आइकन पर क्लिक करना है, जिससे जो भी मैं नई वीडियो अपलोड करूँगा आपको पता चल जाए कि किस टॉपिक पर है। और यहाँ पर प्लेलिस्ट पर जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारी प्लेलिस्ट के अंदर आपको मिलेगी। ओके, बहुत सारे अलग तरह की कोर्सेज मिलेंगे। प्लस यहाँ पर आप देख सकते हो कि बेसिक नॉलेज के लिए भी आपको मिलेगी। यहाँ पर आप देख सकते हो कि बेसिक कंप्यूटर्स के लिए। तो मेन जो चीज़ें हैं यहाँ पर देख सकते हो कि कुछ मैंने पहले आपको विंडोज 7 का बेसिक आपको प्लेलिस्ट ओपन करना होगा, लेकिन मैं यहाँ पर आपको बेसिक कंप्यूटर्स के ऊपर क्लिक करके बताता हूँ। तो ये जो है यहाँ पर थोड़ी सी जानकारी बताएगी किस तरह से ड्राइवर को इंस्टॉल करना है, विंडोज 7 के अंदर कौन कौन से फीचर्स है। जो नए कंप्यूटर को सीखना चाहते हैं या फिर उनको पता ही नहीं है कि क्या है यहाँ पर इन कंप्यूटर के अंदर, कंप्यूटर के सिस्टम के अंदर 7 विंडोज है, 8 विंडो 8.1 विंडो 10, इन सभी की मैंने प्लेस बना कर रखी हुई है। प्लस मैंने यहाँ पर देख सकते कि यहाँ पर क्या ऑपरेटिंग सिस्टम है, किस तरह से इंस्टॉलेशन करना है, ये प्लेलिस्ट आपको मिलेगी। ओके, तो इस प्लेलिस्ट के अंदर भी आपको अलग तरह की इंफॉर्मेशन ये इम्पोर्टेंट है आपके लिए। तो ये प्लेलिस्ट चेक कीजिए। सभी वीडियो पार्ट वाइज होती है, सभी वीडियो मेरी जो होती है वो इंफॉर्मेशन वाइज होती है। पेटीएम, मिंत्रा, याहू, ट्विटर क्या होती है, ट्विटर के कौन कौन सिक्योरिटी फीचर कौन कौन से है, फेसबुक क्या है, फेसबुक के अंदर कौन कौन से फीचर्स वगैरह होते हैं, यहाँ पर मैंने बताया यहाँ पर। तो यहाँ पर आपको देख सकते हो कि और भी बहुत सारे आपको बेसिक कंप्यूटर यूजर पर क्लिक करना है, यहाँ पर बेसिक कंप्यूटर नॉलेज के ऊपर, क्योंकि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और जब तक आपको कोई कंप्यूटर की नॉलेज नहीं तो आप बेसिक पे ही स्टार्ट कीजिए। ओके, तो ये इम्पोर्टेंट है आपके लिए, तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ओके, तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि देख सकते हैं सम सीरियल पोर्ट ऑन मदरबोर्ड और एड इन स्कार्प डेड जंपर that select whether pin 1 of D9 connector to DCD और पावर सप्लाई वोल्टेज। तो जो कंप्यूटर के अंदर जितने भी वोल्टेज होते हैं बहुत ही अलग अलग पार्ट के होते हैं, बहुत अलग पिन के पावर होते हैं, पावर लाइन सिस्टम होती है। तो कुछ ऐसे सीरियल पोर्ट होते हैं मदरबोर्ड के ऊपर, या तो फिर कुछ के अंदर ऐसे कार्ड ऐड होते हैं जंपर के साथ। जो कुछ जंपर्स वगैरह क्या होते हैं मैं समझाऊंगा। तो जंपर एक पिन होती है यहाँ पर, तो जो सेलेक्ट वेदर होती है, मतलब सेलेक्ट जो हम करते हैं उसके अंदर पिन 1 और D9 कनेक्टर्स होते हैं यहाँ पर, जो DCD या फिर DCD को डायरेक्ट कम्युनिकेशन कुछ होते हैं यहाँ पर। और पावर सप्लाई वोल्टेज जो होते हैं वो कुछ DCD या तो फिर पावर सप्लाई वोल्टेज से भी हम पावर लेते हैं यहाँ पर। तो कोई भी हमारी पिन हो, चाहे लैपटॉप की चार्जिंग की पिन हो, चाहे USB का केबल हो, चाहे फिर हम कोई भी हम कनेक्टर या पिन यूज़ करते हैं, उसके अंदर वोल्टेज होता है, करंट होता है, मतलब वोल्टेज होता है। तो एंड वेदर पिन 9 ऑफ द D9 कनेक्टर कनेक्ट टू RI और पावर सप्लाई वोल्टेज। तो जो पिन 9 जो होती है इसको D9 मतलब 9 पिन का जो हमारा सीरियल पोर्ट होता है उसको D9 कनेक्टर कहते हैं। कनेक्ट टू आप RI के साथ कनेक्ट कर सकते हो, वो क्या होता है RI मैं समझाऊंगा। और या तो फिर पावर सप्लाई वोल्टेज के साथ वो कनेक्ट होता है यहाँ पर। तो पहले से हमारा मदरबोर्ड के ऊपर जो ये सीरियल पोर्ट लगा हुआ होता है उसके अंदर ही हमारा देख सकते हैं कि जो रेल लाइन है। ओके, जो जो ये रेल लाइन आपके सामने देखा, रेल लाइन का मतलब होता है कि ये जैसे कि ब्लू है, ये डेटा के लिए है। ओके, ये जो पिन है इसको नहीं यूज़ करते हैं हम। ओके, वो खाली ऐसे ही रहता है यहाँ पर। लेकिन ये रेड पिन है यहाँ पर जो कि ये इनटू द पोर्ट। ओके, 4। तो ये चौथा नंबर की मतलब 4th नंबर की जो देख सकते हैं कि यहाँ पर 4 पोर्ट लिखा है यहाँ पर। तो ये जो है अभी इसको ये कहते हैं 4 पोर्ट B TXD डेटा। ओके, डी डायरेक्ट इनटू द पोर्ट। तो डेटा इसके अंदर 3 1 2 3 यहाँ पर देख सकते हैं कि नॉट यूज 7 और 8 को यूज़ नहीं करते हैं हम।
लेकिन RSS आउटपुट जनरल पर्पस पिन, ये जनरल पर्पस पिन होती है। तो यहाँ पर 5, ओके, यहाँ पर 5 पिन जो है SG सिग्नल ग्राउंड कॉमन, देख सकते हो ग्रीन है, ये ग्राउंड वन टाइप ऑफ, आप देख सकते हो कि इसको पावर देने के लिए ये रेल, ओके। तो ये पावर इम्पोर्टेंट होता है यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर देखोगे कि सीरियल पोर्ट के अंदर अगर आप कोई भी पावर पोर्ट हो, मतलब पावर का देने के लिए, पावर के कम्युनिकेशन करने के लिए ये इम्पोर्टेंट होते हैं। फर्स्ट पिन, सेकंड पिन, थर्ड पिन, फोर्थ पिन, फिफ्थ पिन, ओके। तो ये नॉट यूज होता है यहाँ पर। सेकंड पिन यहाँ से शुरू होती है, थर्ड पिन, फोर्थ पिन, 5 पिन मैं आपको समझा दिया पहले से ही। लेकिन यहाँ पर ये समझना होगा कि कोई भी हमारा सीरियल पोर्ट होता है या कोई भी पोर्ट है, उसके अंदर पावर भी होता है या पावर की भी पिन होती है। तो जो देख सकते हो कि यहाँ पर जो ग्रीन है वो ग्राउंड है, वो सिग्नल का ग्राउंड मतलब पावर लाइन सिस्टम कह सकते हो आप, ओके। तो ये आपको सप्लाई वोल्टेज किस तरह से होता है, तो जिस तरह से कहे कि हम कोई भी लाइट बल्ब चलाते हैं तो 5 वोल्ट का होता है, कोई भी हमारा लाइट चलाते हैं या फिर छोटे से LED बल्ब भी चलाते हैं तो भी इसका कोई ना कोई वोल्टेज होता है कि इतना वोल्टेज ये यूज़ करता है, इतना वोल्टेज पर ये काम करेगा। हमारा फैन होता है तो हम 1 पर रखते हैं, 2 पर रखते हैं, हमारी AC होती है तो इतने डिग्री पर रखते हैं, तो क्या होता है वोल्टेज मतलब आपका पावर जो है कंट्रोल होता है यहाँ पर। तो उसे कहते हैं वोल्टेज, जहाँ पर आपका करंट पास आउट होता है यहाँ पर, ओके। तो मैं इलेक्ट्रॉनिक की सिस्टम में आऊँगा और सेकंड के अंदर कि करंट क्या होता है, वोल्टेज क्या होता है, एम्पियर क्या होता है, ओके, कितने हॉर्स पावर होता है, उसका फ्रीक्वेंसी क्या होता है, सब कुछ मैं समझाऊंगा वन बाय वन, ओके। लेकिन इतना समझो अब अभी के वोल्टेज मतलब कि उसके अंदर जाने वाला पावर मतलब करंट बोलो या फिर लाइट बोलो, आप अपने ऐसा समझ लो, ओके। तो अगर आपने देखा होगा कि हम किस कोई भी बटन के अंदर या तो फिर हम बहुत ही तगड़ा में शॉर्ट लगता है मतलब, ओके, तो वो क्या है हाई लेवल का पावर है। लेकिन हम छोटी सी बैटरी लेते हैं तो यहाँ पर उसका वोल्टेज कम होता है। तो मतलब कहने का मतलब ये है कि हर पोर्ट के ऊपर अलग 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 जो मैन्युफैक्चर होती है, जो कंपनियां होती है, पहले से वो तय करते हैं कि कितना वोल्टेज इसको देना है, मतलब कितना वोल्टेज के अंदर जो मदरबोर्ड डिज़ाइनर होते हैं, कंप्यूटर के मदरबोर्ड डिज़ाइनर, वो पहले से तय कर लेते हैं। और इसके ऊपर एक इंजीनियरिंग होते हैं, इंजीनियरों की टीम होती है, और उसके ऊपर वन बाय वन कितने रिसर्च के बाद प्लस यहाँ पर और भी बहुत कुछ उसकी डिफरेंट टाइप की आप देख सकोगे कि वन बाय वन उसके पार्ट्स होते हैं यहाँ पर। तो सप्लाई वोल्टेज को बी सेट टू 5 वोल्टेज, कुछ ऐसे सप्लाई वोल्टेज जो होते हैं 5 वोल्ट के होते हैं, कुछ 9 वोल्ट के भी होते हैं, कुछ 12 वोल्ट तक भी चले जाते हैं, या तो फिर ग्राउंड डिपेंडिंग ऑन द मैन्युफैक्चरर। जो ग्राउंड है, ये ग्राउंड है, मैंने जो कि मैं कहा था कि ये कॉमन आपको सामने है, ओके। इसके ऊपर भी कुछ डिपेंडिंग मैन्युफैक्चर मतलब जो कंपनियां बनाती है मदरबोर्ड, वो डिपेंड है उनके सिस्टम के ऊपर कि ये कितना पावर देना है। तो द पावर वॉज रिक्वायर्ड फॉर सम माइस एंड पॉइंट ऑफ द सेल इक्विपमेंट। तो कुछ ऐसे सेल इक्विपमेंट, कुछ ऐसे राउटर वगैरह होते हैं, कुछ हमारे इम्पोर्टेंट डिवाइसेस होते हैं, उसको कुछ ऐसे रिक्वायरमेंट पावर की ज़रूरत पड़ती है अभी भी, क्योंकि ये इक्विपमेंट चलाने के लिए भी हमें पावर की ज़रूरत पड़ेगी एक दूसरे के सिग्नल को भेजने की। तो जिस तरह से हमारी जो पिन होती है यहाँ पर, आप जैसे देखिए ये ओके, यहाँ पर एक कनेक्टर, ये पोर्ट है, तो इसके अंदर इसको हम कनेक्ट करेंगे इसके अंदर। तो ये पावर यहाँ से अगर ये कंप्यूटर के अंदर है, ओके, ये पोर्ट कंप्यूटर के साथ जुड़ा हुआ है, तो यहाँ से पावर दूसरे हमारा कंप्यूटर कनेक्ट किया है या तो फिर राउटर कनेक्ट किया है, मॉडेम है, अलग अलग तरह की डिवाइसेस होती है, उसके ऊपर क्या होते हैं हम इसके ऊपर एक वोल्टेज जाएगा, ओके। तो ये बहुत ही ये डिफरेंट टाइप का सिस्टम आप देख सकते हैं यहाँ पर, ओके। तो ये डिपेंडिंग है कि वोल्टेज कितना होता है, वोल्टेज पर कितना करंट होता है यहाँ पर, ये इम्पोर्टेंट है।
तो PS2 कीबोर्ड हो या USB हो, USB भी हमारा 5 वोल्ट के ऊपर चलता है, मिनिमम 3 वोल्ट के ऊपर से शुरू होता है, 5 वोल्ट तक चलता है यहाँ पर। अगर आपने चार्जर के ऊपर देखा होगा तो चार्जर के ऊपर भी लिखा होगा कितना वोल्टेज है। हर कंपनी अपना अलग अलग चार्जर बनाती है, उसी तरह से उसका अलग फ़ोन की बैटरी चार्ज करने के लिए भी वोल्टेज अलग अलग होते हैं। हर जगह पर कितना वोल्ट है ये वोल्ट लिखा होता ही है। तो मदरबोर्ड के ऊपर जो हमारी 24 तरह की पिन होती है, पावर पिन, मैं वो बताऊंगा वन बाय वन जब हमें SMPS और कनेक्टर बताऊंगा कि कौन सा वार कितना वोल्टेज पास करता, मतलब कितना वोल्टेज का ही होता है, यहाँ पर बनाया गया है। क्योंकि मदरबोर्ड के ऊपर एक तरह का पावर नहीं चलता है, उसके ऊपर बहुत सारे अलग अलग पावर की लाइन्स होती है। और CPU कितना वोल्टेज लेता है, फैन कितना वोल्टेज लेता है, हमारी हार्ड डिस्क कितना वोल्टेज लेती है, उसी तरह से वन बाय वन ये वोल्टेज पर ही काम होता है यहाँ पर। तो हम नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे कि हार्डवेयर एब्स्ट्रैक्शन क्या होता है, इसके अंदर डिफरेंट टाइप की और भी बहुत जानकारी आपको मैं दूंगा। तो तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग माय हैव नेक्स्ट टाइम आई विल शो यू ऑन दिस टॉपिक। ओके, मैं इसी वीडियो को इसी टॉपिक पर कंटिन्यू करूँगा। और तब तक के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें, वरना अपनी नई वीडियो को मिस कर दोगे। ओके, तो थैंक यू, हैव अ नाइस डे। नेक्स्ट टाइम आई विल शो यू इन कंटिन्यू ऑन दिस टॉपिक। ओके, तो मैं इसी वीडियो के ऊपर मैं कंटिन्यू करूँगा। तो थैंक यू। जैसे कि यहाँ पर और भी एक जैसे कि विंडो 10 के लिए भी अलग मैंने प्लेलिस्ट बना रखी हुई है। तो विंडो 10 के अंदर भी आप अलग अलग तरह की इन्फॉर्मेशन, जैसे तो कि विंडोज 10 के अंदर भी तो विंडो 10 की भी आपको जानकारी मिलेगी। यहाँ पर डिफरेंट टाइप की अलग तरह की विंडो 10 की यहाँ पर सीरीज है। ओके, तो हर विंडो 10 के अंदर कौन कौन सी सेटिंग्स होती है, किस तरह की सेटिंग्स होती है, विंडो 10 के अंदर कौन कौन सी फीचर्स होती है, ये भी रखा हुआ है यहाँ पर। तो यहाँ पर आपकी विंडो 10 के अलावा कंट्रोल पैनल भी है। कंट्रोल पैनल के अंदर भी आपको जानकारी कंट्रोल पैनल क्या होता है। ओके, और आप इसी तरह की कंप्यूटर हार्डवेयर का कोर्स आपको ये इम्पोर्टेंट है, ये आप इसी की और कंप्यूटर नेटवर्क का भी कोर्स कंटिन्यू कर रहा हूँ यहाँ पर। ओके, तो यहाँ पर आपकी जिस फील्ड के अंदर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए, साथ ही मैंने जीमेल किस तरह से बनाना, जीमेल क्या है, जीमेल पोर्ट फॉरवर्डिंग, जीमेल सिस्टम, जीमेल आईडी के अंदर क्लोनिंग किस तरह से करी जाती है, यहाँ पर जीमेल के अंदर किस तरह से हम लेबल क्रिएट करते हैं, यहाँ पर ये भी सिखाया मैंने यहाँ पर। ओके,